Yes, good morning, beta. I have written simple class interval, and these are the frequency, that is number of student that is given in the question. And this I am discussing the example on page number 280. Okay. Now listen, you have to convert this simple class interval to the less than form. How you will read it out? It will be less than 10. It will be less than 20, less than 30, less than 40 in the same manner. At least simple class interval are given, so it will be your simple frequency. If we talk about less than type data, less than 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. So if you convert the data to less than type, then you have to write the cumulative frequency for the same. Okay, yesterday, did you remember we have done this less than type question? Usme cumulative frequency given thi, aur to is tarah se minus karke aapne frequency nikali. So same way, if the data is less than type, you will find cumulative frequency that is same as 5. First, in case of less than, first number will be 5. 5 plus 3, 8. 8 plus 4, 12. 12 plus 3, 15. 15 plus 3, 18, then 22, then 29, 38, 45, and 53. If you make the total of this, it should be 53. It will be 53, beta. Okay. So both will be same. The total of frequency and the last number of cumulative frequency must be same. If you are not getting the same number at the end, that means you must have made some mistake in the cumulative frequency. Okay, then you have to rectify it. And now see the same question for finding the more than type. If you want to convert the same data to more than type, what you will do is more than 0, more than 10. Aapko ek cheez clear hui hai, less than wale mein upper limit aati hai. Name hai less, aayegi upper limit. Yahan name hai more, aayegi lower limit. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. And you will again find cumulative frequency. In case of less than type data, frequency and cumulative frequency of the first interval will be same. But in case of cumulative frequency, you will start from the total. Total kya aa raha hai? 53. So you will start from the total, and the last of this frequency will be same. 53, ab kya karenge? 53 aa gaya. 53 mein se 5 minus karenge 48. 48 mein se 3 minus karenge 45. 45 mein se 4 minus karenge 41. In the same way, 38, 35, 31, 24. Then you subtract 9. What you will get? 13, 13, okay, 13 aa gaya. Then check it, is it correct or something is left? Please check it. And 15 minus 7 is 8. Okay, 24 minus 9 is 24 minus 9 is 15. 15 minus 7 is 8. Got it? Any doubt? Any doubt? Is it correct? Hope it is clear to you all. Is type ka question aa sakta hai? The mean and the median of the distribution are, the mean and the median of the distribution are 12 and 14. Find mod. The mean and the median of a distribution are 12 and 14. Find mod. Is tarah se aa sakta hai? You will use empirical formula here. Achha, ek aur baat. Agar suppose karo koi long question 4 marks ka aa jaye aur usme aapko ye aa jaye ki question mein, jaise suppose karo data wala question aur distribution mein मीन मीडियन मॉड तीनों ही फाइंड करने हैं, तो आप ऐसा करना, कोई दो फॉर्मूला लगा के फाइंड कर लेना
और थर्ड वाला जो है वो इंपेरिकल फॉर्मूला से भी फाइंड कर सकते हो। आंसर थोड़ा सा वेरी करेगा, जो कैलकुलेशन करके करेंगे उनका आंसर थोड़ा सा वेरी आएगा थर्ड मेयर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी का, और जो इंपेरिकल फॉर्म लगाएंगे उनका थोड़ा सा आंसर वेरी करेगा, ठीक है, लेकिन चल जाता है वो वाला आंसर भी, ठीक है। और एक चीज और, जो या तो ये हो सकता है ऐसे आ जाए क्वेश्चन, जैसे कल लिखा था मीन मीडियन मॉड तीनों ही फॉर्मूले में लिखे होंगे और कोई आगे वाला नंबर मिसिंग होगा, वैसे आ सकता है, ठीक है, अदरवाइज कुछ और नहीं है। अगर आपके पास टुगेदर विद मैथ्स है तो जो के वाला क्वेश्चन है वो उसमें दिया हुआ है, मैं उसी क्वेश्चन की बात कर रही हूँ। इफ यू हैव टुगेदर विद मैथ्स तो उसमें वो के वाला क्वेश्चन गिवन है, ठीक है। मुझे भी एक बार रिमाइंड करवा लेना, मैं देख लूंगी, अभी नहीं है मेरे पास, ठीक है, मैं देख लूंगी, मेरी बुक का है उसमें से मैं दे दूंगी आपको वो क्वेश्चन। और अगर किसी और के पास एक्स्ट्रा बुक में मिले तो सेंड कर देना ग्रुप में। चलो अब स्टार्ट कर रही है कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन चैप्टर में आपने क्या करना है यहां पर, कंस्ट्रक्शन चैप्टर बच्चे हम स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें आपने क्या करना है, यू हैव टू लर्न हाउ टू डिवाइड द लाइन इन द गिवन रेशियो। ठीक है, वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम द एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 11.1 क्वेश्चन नंबर 1। यू हैव गिवन अ लाइन सेगमेंट हुज लेंथ इज 7.6। एक लाइन गिवन है जिसकी लेंथ 7.6 है, तो व्हाट यू विल डू, यू विल ड्रॉ अ लाइन विद द हेल्प ऑफ स्केल हुज लेंथ इज 7.6। यू विल ड्रॉ अ लाइन हुज लेंथ इज, गिव इट नेम BC and the length of this line is 7.6 centimeter. You have to divide this line in the ratio 5:8. You have to divide this line in the ratio 5:8. What does it mean? आपने इस पूरी लाइन को फिफ्थ पार्ट पे और एट पार्ट पे कट करना है, ठीक है, स्पेशली फिफ्थ पार्ट पे। अब देखो 5:8 का मतलब है 5 पार्ट्स इस लाइन के सेपरेट कर दो, 8 पार्ट सेपरेट कर दो, इसका मीनिंग क्या है, वी आर डिवाइडिंग दिस कंप्लीट लाइन इन 13 पार्ट्स। एक्चुअली इन केस ऑफ द रेशियो यू ऑलवेज टेक सम ऑफ द रेशियो एंड द सम ऑफ द रेशियो हियर इज 5 + 8, दैट इज 13। सो व्हाट यू विल डू, यू विल डिवाइड दिस लाइन इन 13 पार्ट्स एंड यू विल मेक द बाइफर्केशन एट द फिफ्थ एंड द एट्थ। Okay, now listen to me, what you will do, you will make one acute angle here at the bottom of this line. You will draw a ray here, you can draw 60-degree angle here also if you want to draw, that is your acute angle, that is less than 90. So, aap kya karoge, aap yahan se semicircle banaoge and from this point you will mark one arc. एक्स्ट्रा मैं रब कर देती हूँ, ठीक है, छोटी आर्क्स बनाना जो उतना क्लियर बनेगा। नाउ व्हाट यू विल डू, यू विल जॉइन दीज, ठीक है, ये एक्यूट एंगल बना दिया, एक्चुअली स्पेस नहीं है नीचे तो मैं थोड़ा सा ना इसको इस साइड पे कर रही हूँ, ठीक है, मुझे स्पेस चाहिए ना एक्चुअली इसलिए, ठीक है, ये आ गई आपके पास एक्यूट रे आ गई आपके पास, ये क्लियर है। व्हाट वी हैव डन, वी हैव ड्रॉन अ रे ए बी विच मेक एक्यूट एंगल विद बी सी, क्लियर। नाउ यू हैव टू डिवाइड दिस गिवन लाइन 7.6 इनटू 13 पार्ट्स। यू विल नॉट मेक द 13 डिवीजन ऑन दिस लाइन, व्हाट यू विल डू, यू विल मेक 13 पार्टीशंस ऑन दिस लाइन, ऑन दिस रे, ठीक है, डिवाइड इसको करना है, बट ये जो एक्यूट रे आपने एक्यूट एंगल बनाया है, इस रे पे आपने 13 पार्टीशंस करने हैं। 13 पार्टीशन मींस यू विल ओपन द कंपास ऑफ एनी रेडियस एंड यू विल मेक 13 इक्वल पार्ट्स। तो फ्रॉम 1 यू विल ड्रॉ 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, इसको इंक्रीज करना है, एंड 13. इज इट ओके? ड्रॉ इट, आई एम वेटिंग. यू प्लीज ऑल ड्रॉ दिस साइड बाय साइड. ड्रॉ दिस, हरी अप. And you will name them as B1, B2, B3, B4, B5, B6, B7, B8, B9, B10, B11, B12, B13. So you will write all the partitions. And you will name it after this point. Iska B name hai na, to is wali ray ke aapne partition kar diya. And all these partitions should be equal. B, B1 is equal to B2. B1, B2 equal to B2, B3 equal to B3, B4. All are equal. If you want to read this type of same construction with the help of steps of construction, it is written in your book. There are different methods given, and in the method, all these things that I have just spoken, it is written in points. So better to read the introduction at your own. Whenever you are giving reading, you will always have step concept clarity. ठीक है? तो आप सब read किया करो. Read करने से आपको कुछ ना कुछ new भी मिल जाता है बीच में से. ठीक है? जो बीच में से वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आ सकते हैं, कोई भी एज अ लाइन भी कोई चीज आ सकती है, आप ट्रू फॉल्स में एक्सप्लेन करने, जस्टिफाई करने, कुछ भी आ सकता है. दिस चैप्टर विल टेक एटलीस्ट 3-4 पीरियड टू कंप्लीट दिस. मे बी इट कैन टेक मोर पीरियड ऑल्सो, क्योंकि अगर ये ध्यान से नहीं करेंगे तो आपके मार्क्स चले जाएंगे इस चैप्टर में. तो थोड़ा सा आराम से करेंगे, आप मेरे साथ साथ ड्रॉ करना. डन. नाउ अब आपको एक चीज समझ आई है, पार्ट तो 13 है, रेशो दे रखे हैं, तो आपने क्या करना है, एक बनाना है 5 by 13 और दूसरा बनाना है 8 by 13. अब आप सबसे पहले क्या करोगे, ये देखो मैंने ये लिखी ना रेशो, ये मैंने इसलिए लिखी है क्योंकि जितने भी नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें रेशो नहीं दे रखी, ऐसे दे रखा है. तो आपको दोनों ही पता होना चाहिए. रेशो का मीनिंग है बी फाइव पे पार्टीशन करना है, एट का मीनिंग है दोनों का सम, मतलब 13 पे पार्टीशन करना है. ठीक है? या इसको देखा जाए तो एक करना है 13 पे पार्टीशन और दूसरा करना है 5 पे. इसका मीनिंग ये है, किसी एक को कंसिडर कर सकते हो आप, तो बेटर टू कंसिडर फर्स्ट. तो आपने क्या करना है, जो बी 13 है इसको लास्ट वाले के साथ ज्वाइन कर देना है. बी 13 को सी, जो लास्ट पॉइंट है इस लाइन का, उसके साथ ज्वाइन कर देना. पहले कंप्लीट कर लो, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा. ठीक है? बी 13 को सी के साथ ज्वाइन कर देना. ओके. अब देखो फिफ्थ पार्ट पे पार्टीशन करना है, जो 5 है ना, बी 5, इसको रब कर रही हूं मैं. बी 5 पे आपने एक लाइन ड्रॉ करनी है जो इसके पैरेलल हो. अब आपको ये पता है पैरेलल लाइन कब बनती है, या तो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो या अल्टरनेट एंगल इक्वल हो. तो आप कोई भी एंगल कर सकते हो, अकॉर्डिंग टू मी वी विल डू कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल. तो आप क्या करोगे, आप ये जो है यहां से ना कंपास खोल के, जितनी मर्जी रेडियस की, बहुत ज्यादा नहीं खोलना, यहां से बी 13 पे रख के यहां आर्क लगा लो. बी 13 पे रख के
आंख लगा लो यहाँ पे, ठीक है? बी फाइव पे रख के सेम आंख लगा लो, बी थर्टीन पे आंख लगा दी, बी फाइव पे आंख लगा दी, ठीक है? नाउ व्हाट यू विल डू, जितना एंगल ये बन रहा है इस लाइन के साथ, इसको मैयर कर लो, ठीक है? एक यहां रखना है, एक यहां रखना है, इसको मैयर कर लो, कितना एंगल बन रहा है। सेम एंगल आप यहां बना दो बी फाइव से, जहां ये आंख लगाई है ना, यहां से सेम एंगल बना दो, ठीक है? ये जो आर्क लगाई है यहां से, इस पॉइंट से एंगल मार्क कर दो, ठीक है? नाउ यू विल ज्वाइन दिस, अब आप इसको बी फाइव से इस तरह से ज्वाइन करोगे, सो दैट दीज टू मस्ट बी पैरेलल, ठीक है? अब देखो ये फाइव पार्ट्स हैं, आप ये काउंट कर लो, ये एट है, ये फाइव पार्ट्स हैं, ये जो बच गए हैं वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट, ये फाइव पार्ट्स हैं, ये एट पार्ट्स हैं, तो रेशियो होगी फाइव रेशियो एट। इसका मतलब अगर आप इसकी लेंथ मेजर करते हो तो ये फाइव बाय एट आएगी, इसको डी नेम दे दूं तो बी डी क्या आएगा, फाइव बाय थर्टीन ऑफ बी सी आएगा, और डी सी क्या आएगा, दैट इज एट बाय थर्टीन ऑफ बी सी, तो बी डी जो आएगा दैट इज फाइव बाय थर्टीन ऑफ द कंप्लीट लाइन, और बी सी क्या आएगा, एट बाय थर्टीन ऑफ द कंप्लीट लाइन। आप एक्चुअल मेजरमेंट से भी इसे कर सकते हो और इसके साथ टैली कर लेना, सेम आंसर आएगा। बी सी की लेंथ कितनी है, BC की लेंथ कितनी है 7.6, ठीक है ना 7.6, तो आप इसको मल्टीप्लाई करके 13 से डिवाइड कर लो, जो आंसर आएगा और एक्चुअल मेजरमेंट से जो आंसर आएगा वो सेम होगा। ऐसे ही इसका भी आंसर निकाल लो और एक्चुअल मेजरमेंट से भी आप अपनी नोटबुक पे मेजर कर लो कितना आ रहा है, दोनों का आंसर सेम आएगा। सो दैट विल बी योर जस्टिफिकेशन इफ यू वॉन्ट टू डू, ओके? So please complete it and tell me the answer, because I want to write the answer here and I want to see whether we are getting correct answer or not. Please multiply this and tell me the answer for this calculation and by actual measurement. Are we getting the same answer? Yes. Thoda bahut point mein vary ho sakta hai. Yes, Nana. BD की वैल्यू आई 2.92 एंड DC की वैल्यू आई 4.62। दोबारा बोलना 2.92 और इसकी 4.62 67। तो आप एक काम करो ना, यहाँ पे आप 3 लो ना, फिर प्लस करके आ जाएगी, एक्चुअली आप आगे लोगे, इसके आगे डिवाइड करोगे तो राउंड ऑफ करके 9.3 आ जाएगा, या इसको 8 कर दो, ठीक है? और इधर भी मैयर कर लो, व्हेन यू ऐड देम यू विल गेट आंसर एज 7.6। यस नैना मैम, जो आपने एंगल से मेजर करके एक बार स्टेप किया था वो एक बार रिपीट कर दोगे प्लीज? ये जो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल बनाए हैं, यस। अच्छा देखो इधर, मैं एक बार फिर से बता देती हूँ, आप देख लो, एक मिनट। आपने क्या करना है, कंपास लेनी है, एनी रेडियस की अपनी मर्जी से उसे ओपन कर लेना है, यहां से आंख लगानी है, मैं दोबारा बना देती हूँ, वो एंगल थोड़ा डिफरेंट बनेगा पर मैं दोबारा बना देती हूँ। ये आंख लगाई, यही कंपास फाइव पे रख लेनी है और यहाँ आंख लगा देनी है, ठीक है? फिर क्या करना है, यहां से लेके यहां तक देखना है कितना एंगल बन रहा है, समझ आ रहा है? ये एंगल देखना है कितना बन रहा है, यहां से लेके यहां तक इस एंगल को मेजर कर लेना है, और यही एंगल यहां रख के आंक लगा देना, ठीक है? और इसे ज्वाइन कर देना बी फाइव से, दैट विल बी द लाइन पैरेलल टू द गिवन लाइन।
कर सकते हो. इन क्वेश्चन नंबर टू व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू ड्रॉ अ ट्रायंगल हूज साइड्स आर 4, 5 and 6. तो आपने ट्रायंगल एबीसी बनाना है जिसका नेम जिसकी डायमेंशन 4, 5, 6 है. आपको ट्रायंगल बनाना आता है, पहले बेस बनाओगे 5 का, इसको नेम दोगे बीसी. फ्रॉम बी यू विल ड्रॉ 4 centimeter आर्क, फ्रॉम सी यू विल ड्रॉ 6 centimeter आर्क एंड नेम इट सी, इस नेम इट ए एंड ज्वाइन ए बी एंड ए सी. दैट विल बी योर रिक्वायर्ड ट्रायंगल एबीसी. मेक दिस ट्रायंगल हरी अप. आप इस क्वेश्चन में एक चीज और एड ऑन कर सकते हो. एक आपने ये फाइंड कर लिया, एक आप लिखोगे बाय एक्चुअल कैलकुलेशन आपका बीडी देख लो कितना आएगा, इसी इतना ही आएगा 2.93 या 3.0 भी आ सकता है. तो आप 2.93 लिखना. आपके पास यहाँ डीसी आएगा 4.67 या 4.7, तो दोनों आप लिखकर शो कर देना दे आर सेम. ठीक है, तो आपने कैलकुलेशन भी करनी है और एक्चुअल मेजरमेंट भी करनी है, दोनों सेम आए. चलो आप वो वाला ट्रायंगल कंप्लीट करो, मैं वेट कर रही हूँ आपकी. इस इन सब क्वेश्चन में स्पेस चाहिए, एक पेज पे एक क्वेश्चन करना है. ठीक है, क्योंकि जस्टिफिकेशन भी लिखनी है. और ये इतना सही नहीं है जितना ये बनाया है इसका, ये भी ऐसे ही बनेगा, यहाँ पे भी बनेगा, नीचे भी फिगर बनेगी. तो हमें स्पेस चाहिए, पेज के सेंटर से शुरू करना और हमने ऊपर भी ड्रॉ करना है, नीचे वाली साइड पे भी. तो ये नहीं कि बिल्कुल ऊपर स्टार्ट कर लिया, ऊपर स्पेस ही ना हो, सारा रब करना पड़ेगा आपको. ठीक है, सो बेटर टू स्टार्ट फ्रॉम द मिडल.